अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर व्लॉग। और आज के व्लॉग में बाइकों की सर्विस करनी है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं अपनी बाइकों की सर्विस किस तरीके से करता हूँ और कुछ चीज़ों को मतलब इंटरेस्टिंग करके आप लोगों को मैं सामने दिखाता हूँ कि आज हम क्या करते हैं और क्या नहीं करते। तो आप साथ रहेगा, फिर हम इंशाल्लाह मिलते हैं। ठीक है, गुड है। तो सबसे पहले कुछ चीज़ें हैं जो ज़रूरी है, वो सारी हम चीज़ें उठाएंगे, फिर उसके बाद स्टार्ट करते हैं हम अपनी बाइक की सर्विस। तो आप देख सकते हैं बाइक की डेली बाइक, और इसकी आज सर्विस करूंगा मैं। तो देखते रहेगा, देखते हैं, शायद आपको थोड़ी बहुत गाइड मिल जाए, शायद। चले फिर आगे चल के दिखाते हैं।